हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, यदि आप या आपके परिवार में कोई खांसी, कफ या सर्दी से बहुत समय से परेशान है, तो हम आपको इसके लिए एक रामबाण नुस्खा बताते हैं जो हमने खुद आजमाया है। खांसी दूर कर कफ निकालने में रामबाण औषधि है मुलेठी। जी हाँ, मुलेठी, जिसको लिकरिस भी बोलते हैं। बोटेनिकल नाम ग्लाइसिरिजा ग्लैब्रा है। आयुर्वेद में इसे यष्टि मधु कहते हैं। मुलेठी बहुत ही गुणकारी औषधि है। मुलेठी को आप डिपार्टमेंटल स्टोर या पतंजलि के स्टोर से जड़ अथवा पाउडर फॉर्म में ले सकते हैं। मुलेठी अंदर से पीली, रेशेदार और हल्की गंध वाली होती है। मुलेठी की जड़ को उखाड़ने के बाद 2 वर्ष तक उसमें औषधि गुण विद्यमान रहता है। मुलेठी में ग्लाइसिरिजन काफी मात्रा में पाई जाती है। अगर आपको सूखी खांसी है, गला सूखा रहता है, तो मुलेठी का एक टुकड़ा मुंह में लेकर चबाते रहिए। गला नहीं सूखेगा और खराश भी दूर होगी। मुलेठी का स्वाद साधारण शक्कर से 50 गुना मीठा होता है। बच्चे इसके स्वाद को बड़ा पसंद करते हैं। बच्चों को कफ और सर्दी जुकाम की समस्या भी ज्यादा रहती है। अगर आप मुलेठी की चाय या काढ़ा 2 टाइम बच्चों को पिलाएं, तो न सिर्फ उनकी खांसी ठीक होगी, बल्कि छाती में जमा कफ भी निकल आएगा। बार बार खांसी होने पर इस नुस्खे को आजमाने से बच्चों या बुजुर्ग की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है। अब मैं आपको मुलेठी की चाय या काढ़ा बनाना सिखाती हूँ। मुलेठी की चाय या काढ़ा बनाने के लिए एक मुलेठी की जड़ को कूट लें, या फिर हम 1 चम्मच मुलेठी का चूर्ण भी ले सकते हैं। 3 से 4 तुलसी के पत्ते लें और 1 गिलास पानी में तुलसी और मुलेठी को अच्छे से उबाल लें। इसके बाद धीमी आंच में 10 मिनट तक पकने दें और मुलेठी की चाय हो गई तैयार। अब इस चाय या काढ़े को गुनगुना या पीने लायक होने पर छानकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस काढ़े को यदि बच्चा 1 से 3 वर्ष का हो तो 1 चम्मच सुबह नाश्ते के बाद और 1 चम्मच सोने से पहले दें। 3 से 4 वर्ष के बच्चे को 1 से 2 चम्मच दें। 4 से 6 वर्ष के बच्चे को 2 से 3 चम्मच दे सकते हैं और इससे ज्यादा वर्ष वाले बच्चों को 3 से 4 चम्मच 2 समय दे सकते हैं। अगर सूट कर जाए तो यह बहुत ही गुणकारी है। कफ निकलता जा रहा है तो सर्दी ठीक होने तक दे सकते हैं। मुलेठी के पानी से गार्गल करने से गला ठीक होता है। गायक मुलेठी को गला साफ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा मुलेठी आमाशय के विकार, गैस्ट्रिक अल्सर, बच्चों में कब्ज, घाव जल्दी भरने और त्वचा की समस्या के लिए तथा कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी बहुत कारगर सिद्ध होती है। मित्रों, आपको यह जानकारी कैसी लगी? अपने कमेंट्स लिखकर जरूर बताइए। और भी उपयोगी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन में क्लिक कीजिए और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन में क्लिक करना न भूलें। थैंक यू।